हेलो एवरीवन, कार्टून फन टॉय में आपका स्वागत है। आज हम कुछ टॉय का फाइंडिंग करेंगे, लेकिन उसके पहले ये चैनल को सब्सक्राइब करो यार। वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और ये हमारा कलेक्टिंग बैग है, इससे हम जो हमें टॉय मिलेगा वो हम कलेक्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम एक नए ग्राउंड पर आए हैं और वो देखिए दोस्तों, वहाँ पर कुछ दिख रहा है। हाँ हाँ, यहाँ पर एक टॉय कार है। ये एक जेसीबी बुलडोज़र है, ऑरेंज ब्लू कलर का। इसको हम कलेक्टिंग बैग में रख देंगे। उसके बाद देखेंगे इस तरफ थोड़ा जाके देखते हैं। और मुझे यहाँ इस तरफ कुछ दिख रहा है, देखिए दोस्तों, वो रेड कलर का, वो छोटा सा। हाँ, वाह, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक रेड और ब्लू कलर कॉम्बिनेशन का एक अपाची बहुत बढ़िया एक हेलीकॉप्टर मिला है हमें। इसको भी हम कलेक्टिंग बॉक्स बैग में भर लेंगे और दूसरी तरफ चलेंगे। देखना पड़ेगा, बहुत सारा ये सूखा पत्ता यहाँ पर पड़ा हुआ है, वहाँ पर घास है, थोड़ा ध्यान से ढूंढना होगा हमें। वो देखिए दोस्तों, एक पेड़ के ऊपर, वाह, एक येलो रेड कलर कॉम्बिनेशन का हमें एक ऑयल टैंकर मिल गया है। पोलो ऑयल टैंकर 6 व्हीलर, बहुत बढ़िया। अब हम पेड़ के उस तरफ जाएंगे, ट्राई करना होगा कि उस तरफ कुछ मिलता है या नहीं। अभी तक तो कुछ नहीं दिख रहा है। वो देखिए दोस्तों, हमें और एक टॉय मिल गया है। वाह, एक प्लेन है, एक फाइटर प्लेन हमें मिल गया है। ये स्काई और वाइट कलर कॉम्बिनेशन का, ये देखिए दोस्तों, एक फाइटर प्लेन हमें मिला है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का। इसको भी हम बैग में भर के दूसरी तरफ देखेंगे। इस पेड़ पे तो और कुछ नहीं है, ग्राउंड में देखेंगे। अब ग्राउंड भी खाली है, तो हमें उस घास में देखना होगा कि वहाँ पर कुछ क्या मिलता है। हाँ, यहाँ पर, यहाँ तो कुछ है नहीं। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर कुछ है। इसको निकालना पड़ेगा झुक के। ये देखिए दोस्तों, वाह, एक रेड कलर का सिटी टॉप बस। इसको हम रख देंगे, फिर ढूंढेंगे। इसके नीचे डीप में भी कुछ हो सकता है, हमें ध्यान से देखना होगा। इस तरफ थोड़ा देख लेते हैं, नहीं, कुछ है नहीं। ओ देखिए दोस्तों, कुछ दिख रहा है हमें एकदम डीप में, पेड़ के एकदम नीचे। हाँ, वाह, ये देखिए, एक स्काई कलर का एक स्पोर्ट्स कार, मिनी स्पोर्ट्स कार, बहुत बढ़िया। और ढूंढना पड़ेगा हमें। कार तो आज मिल रहा है इस जंगल में, थोड़ा और हमें कोशिश करना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर एकदम डीप में कुछ नज़र आ रहा है। देखिए दोस्तों, ये, हाँ, वाह दोस्तों, वाह, देखिए, एक आर्मी ट्रक हमें मिल गया है, ग्रीन रेड वाइट कॉम्बिनेशन का आर्मी ट्रक 6 व्हीलर। इसको भी हम बैग में भर लेंगे। फिर ये यहाँ पर थोड़ा ढूंढेंगे, ध्यान से ढूंढना होगा हमें, ध्यान से आप भी देखिए। इस तरफ तो कुछ है नहीं, वहाँ पर कुछ दिख रहा है, शायद वहाँ पर हमें कुछ मिल सकता है। देखिए दोस्तों, वो वाला, हाँ, वाह दोस्तों, वाह, ये देखिए, एक बहुत बड़ा सा एक
टॉय व्हीकल्स हमें मिल गया है, बहुत बड़ा सा रेड कलर कॉम्बिनेशन का, रेड और वाइट कलर कॉम्बिनेशन का बहुत बड़ा एक टॉय व्हीकल्स हमें मिल चुका है। इसको भी हम कलेक्टिंग बैग में भर लेंगे और फिर दूसरी तरफ देखेंगे, इस तरफ देखेंगे। इस घास के बीच देखिए दोस्तों, हाँ यहाँ पर भी हमें मिल गया है एक पुलिस हेलीकॉप्टर। वाह, एक पुलिस हेलीकॉप्टर हमें मिल चुका है, ब्लू वाइट कलर कॉम्बिनेशन का। अब थोड़ा और ढूंढेंगे। सब्सक्राइब करो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और यहाँ पर हमें और एक मिल गया है, ये येलो कलर का सिटी टॉप बस, बहुत ही बेहतरीन। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू।